जानवर को किसी भी चीज से डर जब लगता है जब वो उसके बारे में जानता है। जब तक उसको उसके बारे में जानकारी ना हो जब तक उसको डर नहीं लगता। आज की कहानी भी हमारी कुछ ऐसे ही खौफ के बारे में है। एक जंगल में सारे जानवर बहुत खुश हैं। शेर महाराज के दरबार में अक्सर सब जानवरों की मीटिंग होया करती है। एक दिन सियार को डरा डरा सा बैठा देख शेर ने पूछा, मिस्टर सियार, क्या बात है, आज तुम डरे डरे से हो? क्या बताऊं सरकार, जब भी मैं सोता हूँ तो मुझे डरावने डरावने ख्वाब आते हैं भूत के। ये किस डरावने जानवर का नाम है? महाराज, ये किसी डरावने जानवर का नाम नहीं, ये हम जीवों की आत्मा का नाम है। जब हम मर जाते हैं तो हमारी रूह इस दुनिया में भटकती रहती है। इनमें जो बुरी आत्मा होती है तो वो भूत कहलाती है। अपने सामने आए वो किसी को भी मार देती है। क्या वो हमारे शेर महाराज को भी मार सकती है? हमारे शेर महाराज, हाथीराज और जितने भी जानवर हैं उन सबको एक साथ उठा के फेंक सकती है। एक ही बार में वो सबका खून पी सकती है। बहुत ही खतरनाक, बहुत ही खौफनाक। और वो शेर का भूत हुआ तो वो हाथी से भी बड़ा दिखेगा। ये मोटे मोटे पैर और ये डरावनी चाल, वो तुम्हारे साथ साथ बिल्कुल खामोशी से चलेगा। तुम्हें पता ही नहीं चलेगा, सिर्फ काला काला दिखाई देगा। ये बताओ, तुम्हें उसके बारे में इतना कुछ कैसे पता? तुमने उसे देखा है क्या? दुआ करो हम में से वो किसी को भी ना दिखे। मैं तो एक दिन कराची के चिड़ियाघर में था, उनमें से किसी के मुंह से भूत के बारे में सुना। इतना ताकत वाला इंसान भी उसके नाम से थर थर कांपता है। सियार की बातें सुन के सारे जानवर डर से गए थे। रात रात के शिकार करने वाले जानवर, डर की वजह से सारे जानवर अपने गार में रहने लगे। घोंसले दड़बों से निकलना बंद कर दिया था। इस बात को कुछ ही दिन हुए थे, लेकिन अचानक शेर राज को एक दिन गुफा से निकलना हुआ। शेर खान बाहर निकला तो चांदनी रात में शेर खान की परछाई पीछे आ गई। बहुत ही बड़े आकार में उसकी परछाई पीछे बन गई। शेर खान ने अपने पीछे इतने बड़े शेर की परछाई देखी तो शेर डर गया। शेर डर के अपने गुफा में चला गया। पूरी रात शेर खान अपनी गुफा में थर थर कांपते रहे। सुबह होते ही शेर खान ने सारे जानवरों की मीटिंग बुलाई। सारे जानवर बोलने लगे, महाराज की जय हो, महाराज की जय हो। हाँ, कल रात मैंने शेर का भूत देखा, हाथी से भी बड़ा। क्या शेर का भूत हाथी से भी बड़ा? हाँ, बिल्कुल मेरे साथ साथ चल रहा था। पता नहीं कब से चल रहा था। मैं तो चांदनी रात में पहुंचा था। बाप रे, इतने बड़े बड़े पाँव, हाथी रात से भी बड़ा था। अगर मैं वहाँ से भागा नहीं होता तो मेरा खून ही पी जाता। महाराज, आप थे तो बच गए, हम में से कोई होता तो वो साबुत ही निकल जाता। हाँ, तुम्हारा डरावनी सपना सच हो रहा है सियार। शेर महाराज, आज मैंने फिर एक डरावनी सपना देखा। मैंने देखा कुछ भूत आग लेके जंगल में घुस आए हैं। उन्हें पता है ना हम जानवरों को आग से डर लगा है, शायद इसीलिए। क्या रात में घूमना बिल्कुल बंद करना होगा? सचमुच उस दिन के बाद सारे जानवरों ने रात में घूमना बंद कर दिया। एक सुबह सुबह कौवे ने आके सबको डरा दिया। महाराज, महाराज, गजब हो गया, गजब हो गया। महाराज, अब बहुत डरावनी चीज आ गई है, हम सबका बचना नामुमकिन हो गया है। तुम्हारा सपना सच हो गया, भूत आग लेके जंगल में आए हैं। कल रात हम काली पानी की तरफ निकल गए थे। मैंने देखा बरसों से खाली गुफा में आग ही आग जल रही थी। आग का उजाला गुफा से बाहर आ रहा था। इसका मतलब एक साथ कई भूतों ने आग का डेरा डाला हुआ है। फिर एक साथ सब जानवरों ने डरते डरते उस गुफा पे नजर रखी। सचमुच रात होते होते उस गुफा में रोशनी होने लगी। रोशनी धीरे धीरे बढ़ती ही जा रही थी। देखा महाराज, गुफा की आग धीरे धीरे बढ़ती ही जा रही है। इसका मतलब भूत एक एक करके आग लेते ही आते जा रहे हैं, पर कोई दिखाई क्यों नहीं दे रहे?
अरे बेवकूफ, भूत नहीं दिखाई देते। मैं तो कहता हूँ वो लोग आग लेके हमारे पीछे आ जाए और पूछे तुम यहाँ क्या कर रहे हो। ये सारे भूत एक साथ प्लान कर रहे हैं और हम पे हमला करने का। हम ये भूतों से भरा हुआ जंगल चुपचाप छोड़ के चले जाएंगे। कल सुबह हम ये जंगल छोड़ देंगे। सुन के रात भर कौवे को नींद नहीं आई। कौवा सोचने लगा ये हमारे पुरखों का जंगल है, हम ऐसे कैसे छोड़ के जा सकते हैं। ऐसे धीरे धीरे हम शहर में आ गए तो फिर हमें शहर वाले जीने नहीं देंगे। कौवे ने बोला अब हमें भूतों से बात करनी होगी। जानवर उसकी बात सुन के सत्ते में आ गए। पागल हो गया है कौवा, ऐसे तो हम चुपचाप भाग के चुप भी सकते हैं। अगर हम भूतों की नजरों में आ गए तो हम भूतकाल बन जाएंगे। जानवरों के समझाने पे और शेर खान के भी समझाने पे कौवा नहीं माना। कौवा फिर उस गुफा की तरफ जाने लगा। हाँ, लगता है भूत उसका खून पी के 10 किलो के शरीर को आधा किलो बना देंगे। लगता है कौवे की मौत देखना हमारे नसीब में लिखा है। अरे ये तो बच के आ गया, बच के आ गया या मर के भूत बन के आ गया। नहीं घबराओ मत, अंदर कोई भूत वूत नहीं है। ये सारी रोशनी भूत के आग की नहीं है, ये उन जुगनू की है जो रात में चमके हैं। हाँ, ये तो हम में से निकलती हुई रोशनी का कमाल है और इस गुफा में अंधेरा नहीं हो पाता है। तो अब हम समझे कि गुफा में भूत है। प्यारे बच्चों, भूत वूत कुछ नहीं होता, ये सब हमारे वहम का डर है। हमारी ही परछाई हमें भूत नजर आती है। अब पीछे देखो, पूनम के चांद की वजह से शेर खान की परछाई कितनी बड़ी बनी हुई है। धत तेरी की, और मैं इसे भूत समझ बैठा। शेर महाराज, भूत वूत कुछ नहीं होता, ये सब लोगों की फैलाई हुई बातें होती हैं। बात याद रखो, कोई कुछ कहता है तो दूसरा उसका हवा बना देता है। कि अफवाह से डरकर अपना घर छोड़ के नहीं जाना चाहिए, पहले हकीकत की तह तक जाना चाहिए। देखा जाए, सुना जाए, बोला जाए तो वो हकीकत नहीं होता। इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि हमें किसी की बातों में आके डरना नहीं चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लो, घंटी की बेल को बजा दो।